ये जो इंजन आपको दिखाई दे रहा है ये बोइंग 777 में लगा हुआ GE90 इंजन है जो कि एक 10 स्टेज हाई बाईपास टर्बोफैन इंजन है। इसको जनरल इलेक्ट्रिक कंपनी बनाती है और इसी के नाम दुनिया का सबसे ज्यादा थ्रस्ट प्रोड्यूस करने का रिकॉर्ड भी है जो कि है 1,27,900 पाउंड थ्रस्ट प्रोड्यूस करने का। ये एरिया वाइज भी दुनिया का सबसे ज्यादा बड़ा इंजन है। इसमें जो एडवांस टेक्नोलॉजीज यूज की गई हैं उससे इसमें काफी मदद मिलती है क्योंकि इसमें EEC का यूज किया जाता है, फेडेक्स सिस्टम का यूज किया जाता है और ये इंजन अपने स्केल के बाकी सभी इंजनों से काफी ज्यादा क्वाइटर है, यानी कि शांत है, कम आवाज प्रोड्यूस करता है और कार्बन डाइऑक्साइड का जो एमिशन है उसमें भी काफी कम यूज किया जाता है। इसको पहली बार 1993 में यूज किया गया था और इसके जो नेक्स्ट एडवांस डेवलपमेंट्स हैं उसमें GE90X यानी नेक्स्ट जनरेशन